नमस्कार, आज के समाचारों में आपका स्वागत करती हूँ। पेश है आज के मुख्य समाचार। 250 के करीब कनाडा से सिख श्रद्धालुओं का सिख जत्था गुरुधामों के दर्शन कर भारत लौटा। पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल की तरफ से खडूर साहिब में लगातार किया जा रहा है संगत दर्शन। पंगुड़े में आई एक और नन्ही परी, कुल बच्चों की संख्या हुई 116। अब खबर विस्तार से। श्री गुरु नानक देव जी का प्रकाश पर्व मनाकर 250 के करीब कनाडा से सिख श्रद्धालुओं का सिख जत्था गुरुधामों के दर्शन कर भारत लौट अमृतसर के निकट अटारी सीमा के द्वारा जो बोले सोने हाल के जयकारों के साथ भारत वाघा सीमा पहुंचा। इस दौरान सिख जत्थे को करीब 8 दिन का वीजा मिला था और ये जत्था गुरुद्वारा श्री गुरु ननकाना साहिब, गुरुद्वारा श्री पंजा साहिब, गुरुद्वारा श्री डेरा साहिब लाहौर और अन्य ऐतिहासिक गुरुद्वारा साहिबान के दर्शन कर वापस पहुंचा। वहीं आतंकी कसाब को फांसी दिए जाने के बाद पाकिस्तान के कुछ कट्टरपंथी संगठनों द्वारा सिख श्रद्धालुओं पर हमला करने की दी गई धमकी से सिख जत्थे में जाने वाले श्रद्धालुओं में डर था, परंतु ऐसे कुछ देखने को नहीं मिला। ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬਹੁਤ ਤਕੜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜ ਬੱਸਾਂ ਨੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਭੇਜੀ ਸੀ ਨਾਲ ਗੱਡੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਦੀਆਂ, ਬੜੀ ਕੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਕਿੰਨੇ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਦਾ? ਸਾਡੇ 200 ਉੱਪਰ ਸੀ, 250 ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਣਾ, 200-250 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸਾਰੇ? ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਜੀ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਉਂ? ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਰੀਜ਼ਨਸ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਰੋਕਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਖੈਰ ਉਦੋਂ ਸਾਡੀ ਆਈਡੈਂਟੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਹਿੰਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਵ ਸੀਗਾ, ਵੀ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਆ? ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੂ ਨਾਮ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਉਹਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੱਸਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇਰੀ ਆਈ ਡੀ ਵਿਖਾ, ਉਹ ਜੇ ਆਈ ਡੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਉਹ ਸਕੈਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸੰਧੂ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ, ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇੱਥੋਂ ਦਿਆਂ ਨੇ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਸਾਡਾ। ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਧਾਮ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਜੀ? ਅਸੀਂ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰ, ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ। ਕਿੰਨੇ ਕਰੀਬ ਯਾਤਰੀ ਸੀਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ? 250 ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈਗੇ ਸੀਗੇ ਜੀ, 225-250 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਲਗਾਤਾਰ ਹਲਕਾ ਖਜੂਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਂ ਸੰਗਤ ਦਰਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਸੀ ਕੇ ਤਹਿਤ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਹਲਕੇ ਕੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਗਾਵੋਂ ਮੇਂ ਸੰਗਤ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲੋਗੋਂ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆਓਂ ਕੋ ਸੁਨ ਉਨਕੋ ਮੌਕੇ ਪਰ ਹਲ ਵੀ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਅਵਸਰ ਪਰ ਉਨਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਚੋਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਂ ਸਟੇਡੀਅਮ ਕੋ ਰਿਨਿਊ ਕਰਨੇ ਕੇ ਕਾਮ ਕਾ ਉਦਘਾਟਨ ਵੀ ਕੀਆ ਗਿਆ और विकास कार्य के लिए पंचायतों तथा संबंधित अधिकारियों को ग्रांटें भी दी गईं। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारा मुख्य मकसद पंजाब में अमन, शांति और विकास करना है। कहा कि कांग्रेस पार्टी सिर्फ बयान ही देती है। इस मौके पर उनके साथ सरदार रणजीत सिंह ब्रह्मपुरा, सरदार रविंदर सिंह ब्रह्मपुरा और प्रशासनिक अधिकारी उपस्थित थे। ਬਾਹਰੋਂ ਪਾਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਜਾਂ ਹੋਰ ਥਾਂ ਤੋਂ ਬਣ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਮਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਧਰ ਦੀ ਟੱਪਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਦੇ ਹਾਂ, ਬੜੇ ਫੜੇ ਗਏ, ਬੜੇ ਲੋਕ ਅੰਦਰ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਹਾਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ। ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪਾਰਟੈਂਟ ਹੈ ਅਮਨ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਅਤੇ ਸਦਭਾਵਨਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ, ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਅਤੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ। ਜਿੰਨੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਲੰਮੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸੌਵਾਂ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਨੰਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਭੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿ ਦੇ ਰਹੀ।
पंजाब सरकार की तरफ से शुरू की गई सद्भावना रैली पर उनके गठजोड़ की बीजेपी पार्टी की तरफ से ही सवाल उठाए जा रहे हैं। बीजेपी की एमएलए सीपीएस डॉक्टर नवजोत कौर सिद्धू का कहना है कि पंजाब सरकार की तरफ से सद्भावना रैली करवाकर नजायज पैसे खर्च किए जा रहे हैं और वहां पर पहुंच रहे लोगों को लालच देकर सद्भावना रैलियां की जा रही हैं। उनका कहना है कि पंजाब सरकार सद्भावना रैली की बजाय अपने दफ्तरों में बैठकर पंजाब के अधूरे काम निपटाए, साथ ही आम लोगों से मिलकर उनकी मुश्किलों का समाधान करे। इस पर पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल ने नवजोत कौर सिद्धू को जवाब देते हुए कहा कि उन्हें नवजोत कौर सिद्धू की सलाह की जरूरत नहीं है, वे अच्छा बुरा अच्छी भांति जानते हैं और अगर उन्हें सद्भावना रैली नजायज लगती है तो वे तरन तारण में होने वाली रैली में ना आए। मेरे हिसाब से बिल्कुल वेस्ट ऑफ टाइम है। जो भी मंत्री हैं, सीएम हैं, डिप्टी सीएम हैं, जब तक अपने दफ्तर में बैठ के 15-15 घंटे काम नहीं करते तो पंजाब के हालात इतने अच्छे नहीं है कि हम इतने फ्री हो गए हैं कि हम अपने सेक्रेटेरिएट या मिनिस्टर्स के दफ्तरों को छोड़ के भीड़ इकट्ठी करने में लगे हुए हैं। और दिखाना क्या है, तुम वो लोग इकट्ठे कर रहे हो जो ऑलरेडी तुम्हारे साथ हैं, जो तुम्हारी पार्टी के ही लोग हैं, उनको क्या सुनाना है, उनको क्या दिखाना है। सद्भावना तो उन लोगों के साथ होती है जो लोग तुमसे नाराज हैं, जैसे फार्मर्स हैं, वो प्लान कर रहे हैं बठिंडा जाके सड़कों पे बैठने लगे हैं। तो सद्भावना तो उन लोगों के साथ चाहिए जो हमारी सरकार के साथ नाराज चल रहे हैं, चाहे वो टीचर्स हों, चाहे फार्मासिस्ट हों, डॉक्टर्स के कंसर्निंग हो। तो उन इश्यूज को एड्रेस करना, वहां सद्भावना बनानी बहुत जरूरी है। मुझे अपनी फाइलें क्लियर करने के लिए सीएम साहब से मिलना है, मुझे 20 दिन हो गए। 2013 की मेरी लटकी हुई फाइलें हैं जो 28 फाइलें मैं लेके चल पड़ी हूँ, 2013 से चली आ रही हैं 2015। तो अभी हर समय कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि तुम सड़कों पे रहोगे और दफ्तरों में नहीं बैठोगे तो वो फाइलें कौन क्लियर करेगा। या तो इतनी ताकत मंत्रियों को दे दो कि वो मंत्री जब बैठे उनसे जाके फाइलें क्लियर करा लें। मंत्रियों के पास जाते हैं वो कहते हैं कि सीएम के साहब के बिना पूछे कोई फाइल मूव नहीं करती। तो हम जैसे लोगों को बता दें कि हम रैली में आके फाइलें क्लियर कराएं। वो फ्लाईओवर्स हैं, लोगों के मुद्दे की फाइलें हैं, मेरी पर्सनल फाइलें नहीं है। तो मुझे वो लगता ही नहीं, जब मेरे काम नहीं हो रहे, लोगों के कामों की फाइलें आगे नहीं निकल रही, तो मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, समय निकला जा रहा है फ्लाईओवर्स बनाने। सार्क वाले प्रेसिडेंट 3 बार सार्क का आके सीएचसी विरका देख गया और उन्होंने पैसे लगाने हैं, उन्होंने प्रोजेक्ट लगाना है, अस्पताल की जगह खाली पड़ी है। और मैं क्या उनको जवाब दूं कि हमारे सीएम साहब के पास टाइम नहीं है कि तुम वहां बैठ के मीटिंग्स में बैठो, मीटिंग करो और एमओयू साइन करो। वेन इट इज सो इम्पॉर्टेंट, पंजाब की जितनी लड़कियां हैं एसिड इफेक्टेड, उनकी उन्होंने सर्जरी करनी है, एडवांस कैंसर सर्जरीज करनी है। क्या लोगों को जवाब दें कि हमारे पास समय नहीं है कि आपके साथ हम बैठें और बैठ के एमओयू साइन करें। सो ये मुद्दों के लिए बहुत जरूरी है कि सीएम अपनी कुर्सी पे बैठे और हमारे जैसे लोग जो उनके भले के लिए बातें कर रहे हैं उनकी बातें सुने, उन लोगों की बातें ना सुने जो उनके आसपास बैठ के उनको ये बोल रहे हैं कि यहाँ यहाँ बैठ के अपनी ताकत दिखाने से पंजाब में कुछ फर्क बैठ जाएगा, ऐसा कभी नहीं होता। जो पहले जितनी भी आजकल ये बहुत व्हाट्सएप बहुत ज्यादा कॉमन हो चुका है, तो पहली रैली में भी ये दिखाया गया और मौका भी दिखता है, बिकॉज एक प्रेशर होता है तुम्हारे सरपंचों पे, तुम्हारे एमएलए पे कि हम बादल साहब को अपनी ताकत दिखाएं ताकि आगे हमें टिकट मिले, हम कितने बंदे लेके आए। तो वो काउंटिंग करके वो बंदे जो ऑलरेडी तुम्हारे साथ अटैच्ड हैं या किसी लालच के कारण जा रहे हैं उनको इकट्ठा करके कोई मैसेज नहीं जा रहा पंजाब में। दैट इज नॉट द आंसर और सोल्यूशन टू एनीथिंग। रैदर मैंने आपको बताया कि इश्यूज रिलेटेड जो हैं वो काम उनको लें, उनको बुलाएं लोगों को। हमने गौशाला का पास करवाना है, फ्री बिजली चाहिए, हमने पंजाब में से सारी गायें उठा के गौशाला में डालनी है, वो मुद्दे को लेके चलना है। मतलब दे आर हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ मुद्दे जो डिस्कस करने वाले हैं जिनके कारण। और देन ये क्या होता है कि रैली में सारी पुलिस वहां पहुंची हुई है, सारा प्रशासन वहां पहुंचा हुआ है, तो जो रेगुलर लोग हैं तो वो यहाँ पे आसपास देख रहे हैं कि हम किसके पास जाएं। तो जो आम बंदा है वो तो सफर कर रहा है, तो जो पार्टी का बंदा है वो इकट्ठा होके एक हॉलिडे मूड में बैठा है, तो उससे क्या हो रहा है। सो दैट इज नॉट हेल्पिंग एनीवन एट ऑल। सबसे पहले तो एक लेडी की इज्जत तो इसी बात से शो हो जाती है कि हमारी पंजाब की कैबिनेट में कोई लेडी मिनिस्टर ही नहीं है, और बाकी जो लेडीज हैं सेंसिटिव हैं या अच्छी तरीके से काम कर रही हैं, तो अगर उनका आप सुनना नहीं चाहते तो कसूर आपका, तो आपका डैमेज है, मेरा डैमेज नहीं है।
मैं अपने लोगों के लिए आवाज उठा रही हूँ और अच्छे अच्छी कोई सजेशन दे रही हूँ, तो अच्छा इंसान वही होता है चाहे वो जितना मर्जी सीनियर हो और मैं जितनी मर्जी जूनियर हूँ। अच्छा लीडर वो होता है जो अपनी MLAs की, अपने जो CPS हैं उनकी बातें सुने और उनको समझे। हम भले के लिए बात कर रही हूँ, आसपास वो लोग हैं जो नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो उसमें उनकी भलाई है अगर वो अच्छी बातें सुने, और नहीं सुनना चाहते तो भी उनकी मर्जी है। और मैं इंटरेस्टेड भी नहीं हूँ और मैं जाना भी नहीं चाहती, क्योंकि मैं वो काम करती हूँ जिसमें मुझे लगे कि कोई फायदा है। कोई यहाँ पे हिंदू सिख नहीं लड़ रहे, बहुत सियाने हैं लोग, वो समझ चुके हैं कि आपसी लड़ने से उनको पंजाब में कुछ नहीं मिलेगा, उल्टा भागना पड़ेगा। ये बातें भी मेंशन करना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई माहौल नहीं है और उसको बनाने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। और वेस्ट ऑफ पब्लिक मनी तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जितना पैसा वहां पे खर्च हो रहा है, वही पैसा अगर हम लोगों के कामों के लिए खर्च कर दें तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा हो जाएगा। आम आदमी पार्टी महिला शक्ति की तरफ से औरतों की सुरक्षा के लिए, उनमें चेतना पैदा करने के लिए तथा उन्हें आम आदमी पार्टी से जोड़ने के लिए महिला शक्ति की तरफ से महिला शक्ति अभियान के तहत आज अमृतसर की पवित्र धरती पर एक बड़ा महिला इकट्ठ किया गया, जिसमें आम आदमी पार्टी के सूबा इंचार्ज श्री संजय सिंह की तरफ से प्रोफेसर बरविंदर कौर को महिला विंग की प्रधान बनाया गया, जिसमें भारी मात्रा में औरतों ने शिरकत की। इस मौके पर आम आदमी पार्टी के आगुओं ने औरतों को संबोधित करते हुए कहा कि नारी शक्ति समाज में परिवर्तन लाने के लिए एक अहम रोल अदा करती है। इस मौके पर हरजीत सिंह यूथ कोऑर्डिनेटर, प्रोफेसर बलविंदर कौर, शहनाज हिंदुस्तानी, गुरजीत कौर गिल, राज गिल, गुरमिंदर कौर बमरा, डॉक्टर अमनदीप कौर, बलदेव कौर आदि उपस्थित थे। पूरे पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की आप महिला शक्ति का अभियान शुरू हो रहा है और पंजाब के 117 विधानसभाओं में महिलाओं को संगठित करने के लिए पार्टी का मजबूत ढांचा बूथ लेवल तक तैयार करने के लिए, जोन लेवल तक, सर्किल लेवल तक तैयार करने के लिए आज से इस अभियान की शुरुआत की जा रही है, जो हमारी पंजाब की आप महिला शक्ति की कन्वीनर हैं प्रोफेसर बरविंदर कौर जी, इनके माध्यम से पंजाब के 117 विधानसभाओं में अलग अलग जगहों पे जाके आप महिला शक्ति को मजबूत करने का अभियान चलाया जाएगा। हमारे जोन लेवल पे, सर्कल लेवल पे कमेटियां बन गई हैं, बूथ लेवल पे कमेटियां बन गई हैं। इसके साथ साथ हमारे फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस बनाए गए हैं। आपने 4 महीने तक जो कोटकपुरा में पहली घटना इसी प्रकार की हुई थी श्री गुरुग्रंथ साहब के बेअदबी की, उस पर आपने मौन रखा, उस पर कोई कार्रवाई नहीं की। जिसके बाद दूसरी घटना हुई, फिर तरन तारण में हुई, संगरूर में हुई, और पूरे पंजाब के अंदर एक लोगों में गुस्सा और आक्रोश पैदा हुआ। हम आज भी जो डिमांड हमने अरविंद केजरीवाल जी जब आए थे तब हमने की थी, उसको फिर से हम दोहरा रहे हैं। श्री गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी के मामले में जो लोग दोषी हैं, उनकी सही लोगों की, ऐसे नहीं कि आपने किसी फर्जी आदमी को उठा के गिरफ्तार करके खाना पूर्ति कर दी, सही लोगों की गिरफ्तारियां की जाए, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। कैप्टन अमरिंदर सिंह को अपना प्रदेश का अध्यक्ष बनाया है पार्टी का, हालांकि उनकी डिमांड मुख्यमंत्री का चेहरा बनने की थी, लेकिन अब उसको कांग्रेसी और वो कब तक आपस में लुका छुपी का खेल खेलेंगे, इसकी जानकारी ना कांग्रेस के लोगों को है ना पंजाब की जनता को है। वो लुका छिपी और ब्लैकमेलिंग का खेल कब तक चलेगा? लेकिन कांग्रेस की जो हालत है पंजाब के अंदर, उनका सच लोगों के सामने आ चुका है। अभी जिस चेहरे को पार्टी यहां आगे बढ़ाने जा रही है, कैप्टन अमरिंदर सिंह को, काले धन के मामले में उनकी पत्नी और उनके बेटे और उनके बेटे के ससुर तीनों का नाम आया है, और ये पैसे का लेन देन और भ्रष्टाचार उस समय हुआ है स्विट्जरलैंड की बैंक में, कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी, उनके बेटे और उनके बेटे के ससुर का पैसा उस वक्त जमा हुआ है, उस वक्त ये डीलिंग हुई है जब कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री थे।
नहीं, हमने बार बार कहा है कि हम पंजाब में पानी की समस्या दूर करने के लिए प्रतिबद्ध है और आम आदमी पार्टी पंजाब के पानी की समस्या को दूर करने के लिए पंजाब के साथ खड़ी रहेगी। दो स्तर पे, एक तो केंद्र सरकार को इसमें पहल करके हरियाणा और पंजाब के मसले का समाधान करना चाहिए कि अकाली दल के नेता आ जाए, सुखबीर बादल जी आ जाए, जो उनके लीडर्स आ जाए, कांग्रेस के जो लीडर्स हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और उनके लीडर्स आ जाए, हमारी पार्टी के जिन जिन लीडर्स के ऊपर शक है वो आ जाए और चल के डोप टेस्ट करा ले। इसमें क्या दिक्कत है, एक जांच कराइए ना कि नशा कौन करता है, दिल्ली में किस प्रकार से दारू की बोतल के लोग इकट्ठा हो रहे हैं, वो सात सेकंड का एक वीडियो है, मैं अभी कहिए दिखा दूं आपको। तो उस भीड़ को मत देखिए। अभी बिहार में जो रैलियां हो रही थी मोदी जी की, उसमें 3 लाख और 5 लाख और 4 लाख लोग इकट्ठा होते थे। चुनाव में क्या हुआ, 50 सीट पे आ गई बीजेपी। अमृतसर में इंसानियत एक बार फिर शर्मसार हुई है। एक बच्ची को उसके माँ बाप पंगूड़े में छोड़कर चले गए। दरअसल अमृतसर में जिला प्रशासन की ओर से कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए रेडक्रॉस भवन में एक पंगूड़ा स्कीम चलाई गई थी। इस संबंधी अमृतसर के रेडक्रॉस भवन के अधिकारी ने बताया कि ये स्कीम उन लोगों के लिए चलाई गई थी जो किसी न किसी कारणवश अपने बच्चों को अपने पास नहीं रखना चाहते और सड़क किनारे फेंक देते हैं। उन्होंने बताया कि अब तक 116 बच्चे इस पंगुड़े में आ चुके हैं, जिनमें से 58 लड़कियां और 18 लड़के हैं। हाँ जी, जिला प्रशासन अमृतसर ते रेड क्रॉस सोसाइटी अमृतसर वालों पंगुड़ा स्कीम चलाई जा रही है, जिदे तहत रेड क्रॉस भवन के बाहर असी एक पंगुड़ा स्थापित किया है। कोई भी व्यक्ति जिहड़ा अपने बच्चे नूं पालन च असमर्थ होवे, उह पंगुड़े दे विच अपने बच्चे रख जांदे ने। असी उन्हां दा मैडिकल चैकअप पार्वती देवी हॉस्पिटल तो करवा के अगे जिहड़े नोटिफाइड लापा सेंटर्स ने, लीगल अडोप्शन एंड प्लेसमेंट एजेंसीज, उन्हां नूं अडोप्शन वास्ते बच्चे सौंप दिंदे आ। 28 तरीक नूं रात 10 बजे कोई अणपछाते व्यक्ति बिल्कुल नवजात एक बच्ची नूं छड्ड गए सी पंगुड़े 'च। असी उस वेले बच्ची नूं कस्टडी 'च लै के ते श्रीमती पार्वती देवी हॉस्पिटल पहुँचाया, जिथे कि बच्चों का बिल्कुल निःशुल्क इलाज हुंदा है। आज डॉक्टर्स ने बच्ची बिल्कुल तंदुरुस्त डिक्लेयर की है, बहुत प्यारी बच्ची है, अच्छी सेहत वाली है। और अज असी उन्हां नूं जलंधर विखे जिहड़ा लापा सेंटर एस्टैबलिश है नकोदर रोड ते उहदे विच भेज रहे हाँ। उत्थे जिहड़े कपल्स ने अडोप्शन वास्ते एप्लीकेशन दित्तियां ने, उन्हां दी पूरी जांच पड़ताल, उन्हां दी प्रॉपर्टी वगैरह की कार्रवाई करके ये बच्ची अच्छे किसी घर के पालन पोषण वास्ते दे दित्ती जाएगी। देखो जी, एक पासे तो यह समाज के वास्ते साढ़े वास्ते बड़ी शर्म की गल है कि एक पासे तो असं इन्ने अभियान चला रहे हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और लड़कियां नूं अच्छी असी तवज्जो देने की कोशिश कर रहे हैं, बट दूजे पासे एक बड़ा ही भयानक रुख भी सामने आता है कि हजे भी दिलों के बच्चों की वो इज्जत नहीं है। मुंडियां नूं हजे भी कितना कितने लोग प्रैफर करते हैं, बट इस दे विच पंगूड़ा वर्गियां स्कीम्स इन्हां बच्चियां दी जान बचाण दे विच कारगर साबित होईयां ने, क्योंकि जदों भी कोई बच्चा बाहर अबैंडन हुंदा है, वो या तो मौसम का शिकार हो जाता है या उन्हें वाइल्ड एनिमल्स लै जाते हैं, तो इहो जे मौके ते जिहड़ियां इह स्कीम्स ने उन्हां बच्चियां दीआं जानां बचा के उन्हां नूं इहो जे घरां दे विच पहुँचा दिंदियां ने जिथे उन्हां दा बहुत अच्छा पालन पोषण हो जाता रहे, नाल ही उन्हां परिवारां दी वी जिहड़ी बच्चे दी कमी सी वह भी पूरी हो जाती है। इस करके समाज के दोवें अंग जिहड़े ने उन्होंने एहोजियां स्कीम्स बेहतर बनाउंदियां ने। बट मेरी बेनती गुरु दे नगरी दे वासियां दी और जिहड़े सारे प्रोग्राम देख रहे ने उन्होंने भी यह है कि असी अज 21वीं सदी दे विच पैर रख्या है और ग्लोबल पावर बनन जा रहे हैं, कि असी 16वीं सदी के जिहड़े पुराने रूढ़ीवादी ख्याल सीगे कि बेटी बोझ है बेटी पसंद नहीं है, उन्होंने छड़िए बेटियां नूं भी उन्ना ही मान सत्कार देईए जिन्ना असी पुत्रां नूं दिंदे आ, और तां ही असी एक सिविलाइज्ड सोसाइटी कहण दे लायक कहलावा। दलित सुरक्षा सेना की तरफ से दलित सुरक्षा सेना के माझा जोन के प्रधान साहिब सिंह खरिंदी की अध्यक्षता में खासा चौक में एक धरना दिया गया, जिसमें भारी संख्या में दलित समाज की अलग अलग संस्थाओं के मुखियों द्वारा हिस्सा लिया गया। इस दौरान धरना प्रदर्शन कर रहे लोगों का कहना था कि पिछले दिनों गांव अंचित कोट में हुए झगड़े के दौरान दलित परिवार के कुछ लोग जख्मी हुए थे, जिन्हें हॉस्पिटल में भी भर्ती करवाया गया था, परंतु विरोधी पार्टी के कहने पर और राजनीतिक दबाव होने के कारण पुलिस ने दलित परिवार के 2 सदस्यों व्यायाम सिंह और बब्बा पर झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया था, जबकि SC ST कमीशन के उप चेयरमैन डॉ. राजकुमार वेरका, SSP देहाती तथा DSP अटारी ने दलित परिवार को इंसाफ दिलाने का आश्वासन दिया है। इस मौके पर धरनाकारियों ने कहा कि अगर सुनवाई ना हुई तो
हम जगह जगह धरना प्रदर्शन करेंगे। इस अवसर पर हैप्पी पिल, लव मट्टू, करण कल्याण, शबीर द्राविड आदि उपस्थित थे। मेरा नाम शक्ति कल्याण, राष्ट्रीय अध्यक्ष दलित सुरक्षा सेना। तो अज जिहड़ा कि एक चिंतकोट दे विच मसला होया सीगा कि दलित परिवारां दे नाल सुवर्णा वल्लों धक्का किया गया सी, लत्तां बाहां तोड़ियां गईयां सी, औरतां नूं नंगन किया गया सी और उन्हां दे उत्ते परचे दर्ज होए सी। अज बार बार इस परिवार दे उत्ते झूठे परचे दर्ज करके जिहड़े कि राजनीतिक प्रैशरां दे हेठ इस परिवार दे उत्ते दुबारा दुबारा अत्याचार किए जा रहे ने। असी सारे वाल्मीकि संगठनां ने और दलित सुरक्षा सेना ने इकट्ठे होकर अज जिहड़ा कि पिंड चिंतकोट जिहड़ा कि रोस प्रदर्शन किया वा और यह मंग की आ कि जिहड़ा पंजाब सरकार दे राज दे विच दलितां दा अत्याचार हो रहा यह बंद किए जाण। पहला इस परिवार दीआं औरतां नूं नंगन भी किया गया और लत्तां बाहां भी तोड़ियां गईयां और उस तो बाद इन्हां दे उत्ते झूठे परचे दर्ज करके अज फिर तो मुड़ तो इन्हां दे परिवारां नूं चुक चुक के लैके जा के अपना फिर जेलां 'च सुट्टिया जा रहा वा। अज असीं यही पंजाब सरकार तो मंग करते हैं कि अगर अकाली दल दे राज दे विच इदां साडे दलतां नाल धक्के हुंदे रहे ते आने वाले टाइम दे विच जिहड़ा दलित समाज आ चुप करके नहीं बैठेगा। इस करके अज जिन्नियां भी वाल्मीकि जथेबंदियां वा या दलित सुरक्षा सेना वा चिंतकोट वाले मसले दे विच असीं सारे डॉक्टर राजकुमार एसी कमीशन जी को इकट्ठे होकर जावांगे कि जिहड़ा इस परिवार दे नाल पहलां भी बहुत धक्का होया वा ते जिहड़ी पंजाब सरकार आ हुण भी राजनीतिक प्रैशर दे हेठ बार बार इन्हां नूं डरा धमका के राजीनामे वास्ते बार बार उकसा रही आ कि साडे नाल राजीनामा कीता जावे नहीं ते इन्हां दे उत्ते झूठे परचे दर्ज किए जाणगे। अज असीं सारे धार्मिक जथेबंदियां ने इकट्ठे हो के अज इस चीज़ का रोस प्रदर्शन किया वा। GT रोड भी बंद, अज सानूं कहा वा कि SSP साहब नूं जाके मिलो, अगर साडी इस चीज़ उत्ते हल हुंदा वा ते ठीक आ, नहीं हुंदा ते असीं इत्थे इक वड्डा धरना लावांगे। इह सरदार गुलजार सिंह रणीके साहब दा हलका वा, असीं उहनां नूं भी बेनती करदे आ कि उह साडे दलित लीडर ने, जे आए दिन उहनां दे राज दे विच साडे नाल धक्के हुंदे रहे ते आने वाले टाइम दे विच कि पूरा दलित समाज जिहड़ा वा सड़कां दे उतर के आना पवेगा जी सानूं। एक बार फिर नज़र डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर। 250 के करीब कनाडा से सिख श्रद्धालुओं का सिख जत्था गुरुधामों के दर्शन कर भारत लौटा। पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह बादल की तरफ से खडूर साहिब में लगातार किया जा रहा है संगत दर्शन। पंगुड़े में आई एक और नन्ही परी, कुल बच्चों की संख्या हुई 116। इसी के साथ आज के समाचार समाप्त होते हैं। कल मिलेंगे कुछ ताज़ा तरीन खबरों के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।